देखो जैसे ही इस लड़के ने डायमंड उठाया तो पैरों तले जमीन खिसक गई और चारों तरफ खतरनाक कुल्हाड़ियां चलने लगी। फिर जान बचाने के लिए वो बिना सोचे समझे पत्थरों पर छलांग लगाने लगा। शुरुआत में लगा कि वो बच गया, लेकिन तभी जमीन से खोलता हुआ लावा बाहर निकलने लगा, जिसके चलते वो कुल्हाड़ियों से बचकर एक पतली सी लकड़ी पर जा पहुंचा। फिर जैसे ही वो उस लकड़ी पर चलता है तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले लड़की हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में ए लिखो, अगर स्मार्ट बॉय हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखो। अगर आपने कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि आप कुछ और ही हो, तो फटाफट से कर दो। तो देखो जैसे ही वो लड़का उस लकड़ी पर गिरता है तभी इसको पता चलता है कि ये तो बस एक